आज तक तुम्हारे भाई को किसी लड़की ने रिजेक्ट नहीं किया। अच्छा, क्योंकि तुम्हारे भाई ने आज तक किसी लड़की को प्रपोज भी तो नहीं किया। सारी बहान जलवा है हमारा। आज तक तुम्हारे भाई को किसी लड़की ने रिजेक्ट नहीं किया। अच्छा, क्योंकि तुम्हारे भाई ने आज तक किसी लड़की को प्रपोज भी तो नहीं किया। सारी बहान जल